God is good. God is good. All the time. God is good. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, church. Praise the Lord. I know it's a few of us today. It's a few of us who have arrived here. But let us join together as we have come into the presence of the Lord. As we begin today's service, I would like us to reflect on, we have been receiving daily devotions from Pastor Charles. Individually, he has been sending them to us. और इससे पहले कि हम आज की सभा को शुरू करें, हम याद करना चाहेंगे कि पास्टर चार्ल्स हमें रोज सुबह एक संदेश भेजते हैं। And in the opening today, I would like to share today's devotion which he has sent this morning. और आज की सुबह मैं आज जो पास्टर ने संदेश हमें भेजा था, मैं आप सबके साथ बांटना चाहूंगी। It's from Isaiah 66 verse 13 and 14. और यशाया की पुस्तक 56 उसका अध्याय है और उसकी 13 और 14 आयतें हैं। As one whom his mother comforts, so I will comfort you, and you shall be comforted in Jerusalem. When you see this, your heart shall rejoice, and your bones shall flourish like grass. The hand of the Lord shall be known to his servants. जिसके पास निकी बाइबल है तो प्लीज़ देती है, वैसे ही मैं भी तुम्हें शांति दूंगा, तुमको यरूशलेम में शांति मिलेगी, तुम ये देखोगे और प्रफुल्लित होगे, तुम्हारी हड्डियां घास की नहीं हरी भरी होंगी, और यहोवा का हाथ उसके दासों के लिए प्रकट होगा और उसके शत्रुओं के ऊपर उसका क्रोध भड़केगा। We seek comfort in various areas in our lives. और जैसे हम आज साथ में एकत्रित हुए हैं, हम काफी जिंदगी के क्षेत्रों में अपने आप को comfortable महसूस कराना चाहते हैं। And in the house of the Lord, whatever the reasons we have come with, but at the end of the day, we want to have comfort within ourselves. मगर जिस भी समस्या की वजह से या जिस भी reason की वजह से हम यहाँ पे आए हैं, मगर सच तो ये है कि हम सच में अपने हृदय में एक शांति को महसूस करना चाहते हैं। So let us come together now in this moment as we start the service of today. और जैसे हम आज की आराधना को आज शुरू करते हैं, तो इस समय में हम साथ में आएंगे। Let us bow down to prayer. अपने सर को प्रार्थना में झुकाएं। As we welcome God to be our comfort. Father, most holy one, we thank you for today. We thank you for this time. We thank you for this moment. You have been with us throughout the week. You have guided us. You have strengthened us. Not everything has gone to what we expected, but Lord, you have been there. You have stood by our side. We are encountered with the Lord within us, but God, we welcome you to please keep being our comfort. We have come into your house today, Lord. Let's receive the comfort. Let's keep receiving the comfort. All those who are with us today, those who will be joining us as time goes, and those who are not able to come today, God, we ask you, Jesus, to please bless each and every one of us. Grant us your peace. Grant us your strength. Lead us through this service, Lord. For those who will be joining us online, who will be watching the service online, bless them as well, Jehovah. Grant us your peace and strength. Lead our ways and strengthen our moves. Be with us, Lord, and grant us your wisdom. We pray and trust in you, Jesus, who Christ your Lord. Amen. Okay, so as we keep on with the service, I would like to welcome the choir, which will be led by Brother Jack, to join us. और सच में बहुत ही सौभाग्य है हमारा कि हम परमेश्वर की उपस्थिति में हैं। He has been throughout the week with us. और पूरे सप्ताह हमारे साथ वो बने रहे हैं। And now is the time to be grateful to him. और अब समय है कि हम उनके लिए धन्यवादी करें। And to give him his glory. और उनको जो महिमा उनकी है, उनको दें। As the Bible says, we have to be happy in Jesus, in His presence. We have to be always happy.
और जैसे बाइबल कहती है कि हर समय खुश रहो परमेश्वर की हुजूरी में हर समय खुश रहो एंड नाउ आई वुड लाइक टू इनवाइट यू टू वर्शिप यू एंड प्रेज हिम और अब मैं आप सबको आमंत्रित करूंगा कि परमेश्वर को महिमा दें और उनकी उसकी स्तुति करें फ्रॉम योर पोजिशन यू कैन बी स्टैंड और मे बी इफ यू आर फीलिंग सिंक सिट बट बी इन आवर प्रेजेंस बिकॉज लॉर्ड is with us. तो अगर आप जैसे भी हैं अगर आप खड़े हैं आप अगर आपको आप बीमार हैं तो आप बैठे भी हैं तो उससे फर्क नहीं पड़ता मगर फर्क ये पड़ता है कि परमेश्वर आपके साथ हर समय है. Let's contemplate His glory by the song How Great Thou Art. तो उसकी महिमा को जाहिर करेंगे उस गाने के साथ कि प्रभु कितना महान है.
अपनी गर्माहट को इस जगह पे बैठ
भेजे। I worship you.
That is who you are. That is who you are. That is who you are. The next song, it says, I'm free. जो अगला गाना है वो ये कहता है कि मैं आजाद हूँ. एंड इवन इफ यू आर स्ट्रगलिंग थ्रू सम सिकनेस, यस आई नो ऑफ सम पीपल हु आर स्ट्रगलिंग विद सिकनेस टुडे. और अगर आप किसी बीमारी से भी गुजर रहे हैं, और मैं जानता हूँ कुछ लोगों को जो बीमारी से सच में गुजर रहे हैं, एंड मे बी यू आर स्ट्रगलिंग थ्रू सम एडिक्शन, और हो सकता है आप किसी नशे की हालत में हों, हो सकता है कि आप किसी भी चीज में हो जो आप जिससे आप आजाद नहीं हो पा रहे हो. यू मे बी गोइंग थ्रू समथिंग व्हिच यू मे नॉट बी गेटिंग फ्री फ्रॉम एंड इट्स बीन अ व्हाइल नाउ बट जस्ट टेक द नेम ऑफ जीसस. आई मीन इट्स दैट नेम इटसेल्फ इज हायर एंड बिगर देन ऑल द अदर नेम्स. सिर्फ परमेश्वर, सिर्फ यीशु मसीह के नाम को आप लीजिए, क्योंकि वो नाम हर एक नाम से ऊपर है. एंड दैट नेम इज एबल टू सेट यू फ्री राइट नाउ. और वो जो नाम है वो आपको हर एक बदन से आज इस समय आजाद करने के योग्य है. मैं आजाद हूँ. जिंदगी है वो जो मुझको चुराता, जिंदगी है वो जो मुझको संभालता. Don't decide it.
throughout the week. इस पूरे सप्ताह के दौरान we made something wrong in front of Jesus, in front of God. We made something wrong. हो सकता है हमने कुछ गलती करी हो यीशु मसीह के सामने. And now is the time to ask His grace to forgive you. और अब ये समय है कि हम उसके अनुग्रह को मांगे हमें माफ करने के लिए. So we have to surrender everything. We have to give Him. We have to drop Him, and He will purify everyone. और अब समय है कि हम हर एक चीज को उसके आगे सरेंडर कर दें क्योंकि यही वो सब कुछ उसको दे दें क्योंकि वही एक रास्ता है जिससे हम छुटकारा पा सकते हैं. Oh, Jesus,
has enjoyed the worship today. Praise the Lord. Those who enjoyed the worship say, God is good. God is good. All the time. God is good. Praise That's the Lord. That's a picture. Hallelujah. Okay, in the worship, we first declared that we are free. और इस आराधना के समय में हमने सबसे पहले घोषित किया कि हम आजाद हैं। We declared that we are free from our bondages. हमने घोषित किया कि हम सारे बंधनों से आजाद हैं। And we surrendered all to Jesus. और हमने सारी चीजें यीशु को सौंप दी। God is good. यीशु अच्छा है। Among us, some of us are injured with sickness. और हम में से कई लोग यहाँ पे बीमारी से जूझ रहे हैं। Various addictions. बहुत से addictions में हैं। But we surrender it all to Jesus. मगर हम सब यीशु को सौंपते हैं। Let us give a round of applause to the worship team. और worship team के लिए हम सारे यीशु को God is good. All the time. All the time. God is good. Nature of wow. Hallelujah. It's the last Sunday of the month. और ये संडे का आखिरी इतवार है। And today is the youth Sunday. और आज जवानों का इतवार है। And I'm so glad that we're having a lot of new youth with us today. और मैं बहुत खुश हूँ कि बहुत से नए जवान हमें देखने को मिल रहे हैं। And I would like to give God all the glory. और मैं परमेश्वर को सारी महिमा देना चाहूँगा। So, those of us who have joined our congregation for the first time. और जिन लोगों ने यहाँ पर पहली बार चर्च में आ रहे हैं। I'd like to welcome you to introduce yourselves to the congregation. Introduction. Hallelujah. The song which I'm about to sing today, it's in the language called Chewa. और वो चेवा नाम की भाषा है, which is one of the most spoken languages in Malawi. जो कि जो मलावी है उसमें सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली ये भाषा है। So the song says "Ndilina chuchiende kezo," which means I have hope. जो गाना है उसका मतलब ये है कि मुझे आशा है। So in whatever we are going through, whatever we are passing through, we have hope in Jesus Christ. So जिस भी चीज़ से गुजर रहे हैं, हमें उम्मीद है, हमें आशा है यीशु मसीह में। So the song says that. So we have a lot of Malawians. I welcome you guys if you want to help me sing if you know the song. और यहाँ पे बहुत से लोग मलावी से हैं, मैं स्वागत करता हूँ अगर आपको इसमें साथ गाना चाहेंगे तो। Musada wendi nacho, kitu nacho, chiembegezo. Sekoti mabuto wa, ineyo sandikuto, amandikuto. Komendili nacho, nacho chiembegezo, dili nacho chiembegezo, dili nacho. Shangitani moyo wa ana anu
Funga tileni nti momo Ushengite ni moyo Wa anadu Awone ukulu wanu Wanu Thank you. It's good? All the time. All the time? God is good and that's his nature. Wow. Praise the Lord. Permission is to pray. So I'd like to welcome Sister Shuba to lead us in the prayers. The testimonies, the prayer requests together with the offering. जो दवाइयाँ हैं, जो फिर और जो प्रार्थना की दरख्वास्त हैं और हदीये के लिए. Wonderful participation. और मैं हर एक यहाँ पे उपस्थित लोगों का धन्यवाद करना चाहूँगी इस participate करने के लिए. So for what we have been waiting for, I would like to welcome Sister Angelica, the speaker of today. और इतने समय से जो इंतजार कर रहे हैं, Sister Angelica का साबित करेंगी जो आपके वचन को हमारे साथ बांधें. That is good. तुम्हें शुक्रिया. शीर्षक है वो है परमेश्वर के वचन की सामर्थ्य. And I will start with the greatest story ever told, the story from the book of Genesis. और मैं शुरुआत करूंगी उस कहानी से जो सबसे बड़ी कहानी आज तक जो बताई गई है वो है उत्पत्ति. Genesis chapter 1 verse 3. उत्पत्ति उसका पहला अध्याय उसकी तीसरी आयत. And the word of God says. और परमेश्वर का वचन कहता है. God said, "Let there be light." और परमेश्वर ने कहा कि ज्योति हो. This is the story of creation, and in the book of Genesis, we see a number of times God saying, "Let there be light, let there be," and things were. और ये है उत्पत्ति की कहानी और जैसे हम देखते हैं परमेश्वर ने बहुत बार इस बुक में किताब में कहा है कि ज्योति हो या कुछ भी चीज हो और वो हुई. Jesus said, God said in the book of Genesis, the first thing he spoke were words. और जो उत्पत्ति में जो पहली चीज जो परमेश्वर ने बोली वो उनके शब्द थे. So this means that there is power in words. इसका मतलब है शब्दों में भी सामर्थ है. And not any words, the word of God. और सिर्फ ऐसे मामूली शब्द ही नहीं परमेश्वर के शब्द. If God was able to speak light into existence and he was able to speak to dirt and vegetation appeared, we can speak to different situations in our life and positivity and goodness will appear in those situations in our life. और जैसे कि परमेश्वर ने उस मिट्टी से बोला और सारी चीजें हरी भरी हो गई वैसे ही हम अपनी जो जिंदगी की सूखी जो परिस्थितियां हैं उनमें हम सकारात्मक चीजें ला सकते हैं हमारे शब्दों के द्वारा. Before the moment that God created light, there was no light. That means darkness was all over the earth. और इससे पहले कि परमेश्वर ने ज्योति बनाई उससे पहले कोई ज्योति थी नहीं. इसका मतलब है जो पूरी जो दुनिया है वो अंधियारे से भरी हुई थी. So what this means is that because of what God spoke and because we are children of the Most High God. इसका मतलब है कि अगर परमेश्वर ने जो बोला और उसकी वजह से क्योंकि हम परमेश्वर के सबसे महान परमेश्वर के बच्चे हैं. We are able to speak things as children of God and see them manifesting physically. इसकी वजह से हम जो भी है अपने जो जीवन है उस पर अधिकार कर सकते हैं और उसको सच में देख सकते हैं.
So this means that God wanted to know, for us to know Him as the Creator. और इसका मतलब ये है कि परमेश्वर हम चाहता है कि हम उसे जाने कि वो हमारा सृष्टि करता है. First God speaks. Okay. पहले परमेश्वर बोलता है. Then creates. फिर चीजें उत्पन्न करता है. And his creation is good. और उसकी जो उत्पन्न की चीजें हैं वो अच्छी हैं. He created. उसने रची रचा. And whatever he created, he said it was good. और जो भी उसने रचा उसने बोला वो अच्छा है. So according to the title of today's word, that the power of God works, the first point is creation. तो आज के शीर्षक के अनुसार कि परमेश्वर की सामर्थ शब्दों के अनुसार उसका what is the creation. उसका पहला जो टॉपिक है वो है सृष्टि. That means that we have to, the power to create our own reality through the word of God. इसका मतलब है कि हम अपने ही सच को परमेश्वर के वचन के द्वारा बदल सकते हैं. May someone read Romans 6 verse 10 to 11. रोमियो 6 की 11 आप पढ़ सकते हैं क्या? Romans 6 verse 10 to 11. The death he died to sin once for all. For the life he lives to God. In the same way, count yourselves dead to sin, but alive to God in Christ Jesus. Verse 12. Therefore, do not let sin reign in your mortal body, so that you obey its evil desires. क्योंकि वह जो मर गया तो पाप के लिए एक ही बार मर गया, परंतु जो जीवित है तो परमेश्वर के लिए जीवित है. ऐसा ही तुम भी अपने आप को पाप के लिए तो मरा, परंतु परमेश्वर के लिए मसीह यीशु में जीवित समझो. इसीलिए पाप तुम्हारे नश्वर शरीर में राज्य ना करे कि तुम उसकी लालसाओं के अधीन रहो. Okay. As believers and as children of God, we have the power to create our own realities, and we can do this with the word of God. और जैसे कि हम परमेश्वर के बेटे और बेटियां हैं, हमारे पास अधिकार है कि हम अपनी सच्चाई को खुद बनाएं. Because the Bible says that the same power that raised Jesus from the dead lives inside of all of us. क्योंकि वचन में ये लिखा है कि जो वो सामर्थ जिसने यीशु मसीह को मुर्दे से जीवित किया, वही सामर्थ है वो आज आपके और मेरे अंदर काम कर रही है. So if the same power that rose Jesus from the dead, if the same power that was operating in Jesus in the time of the New Testament lives within us today, imagine what kind of realities you can create with the word. और अगर सच में वो सामर्थ जो उस समय पर जो यीशु मसीह को जिसने जलाया और जब नए नियम की शुरुआत हुई थी उस समय पर जो वो सामर्थ थी और अब आपके शरीर में काम कर रही है, तो सोचिए आप अपने सच्चाई को कितना सुंदर बना सकते हैं. The world we are living today and the realities of what we are living today, the old prophets were fantasizing to be able to have the same power that lives within us today, because they did not have the Holy Spirit, but we are given the gift of the Holy Spirit, and because the Holy Spirit reigns inside of us, that means we can do anything if we put our mind to it, because we have the same power that Jesus had inside of us. और जो पुराने भविष्यवक्ता हैं, जो कई बार ऐसा सोचते होंगे कि जो अब जो सामर्थ हमारे पास है, क्योंकि उस समय पवित्र आत्मा उतरा नहीं था, मगर अब जो पवित्र आत्मा जब उतर गया तो वो सामर्थ हम में से हर एक के पास है, मगर सोचिए उस सामर्थ के साथ हम क्या क्या नहीं कर सकते. Okay, the second point is declaring and decreeing. We can declare and decree through the power of God's word. और जो अगला जो शब्द जो टॉपिक है इसका वो है घोषणा करें और घोषणा करें और उसकी आज्ञा की घोषणा करें. Okay, when you look at the meaning of the word decree means. अगर आप जो decree शब्द है अगर आप उसका मतलब जानें तो उसका मतलब ये है. The Hebrew definition of the word decree means to divide, separate, destroy.
और जो उसका हिब्रू जो ट्रांसलेशन है उसका कुछ ऐसा मतलब है divide, separate, destroy. अलग करो और खत्म कर दो. The other definition means a tool that we call the truth of heavenly realm to come to manifest on earth so that it becomes our reality. और उसका एक और मतलब ये है कि जो सच्चाई जो स्वर्ग की सच्चाई है वो हमारे ऊपर उतर जाए ताकि हम अपनी सच्चाई को बदल सकें. That means decreeing is a tool of God's words. Here, because we are speaking about the power of God's words, then what we are going to decree is God's word. That is a tool we can use to create our own reality here on earth so that it can manifest here on earth. तो जो डिक्री शब्द जो मैंने बोला उसका मतलब ये है कि जब वो जो चीज है हम उसको इस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं कि हम अपनी सच्चाई को परमेश्वर के वचन के द्वारा बदल सकें. Can someone read from the book of Job 22 verse 28? कोई जॉब की पुस्तक उसका 22 की 28 आयत पढ़ सकते हैं. जो बात तू ठाने वह तुझ से बंद भी पड़ेगी और तेरे मार्गों पर प्रकाश रहेगा. Okay. Anyone? You shall decree a thing and it shall be established unto you and the light shall shine upon your ways. Amen. The word of God says in Job chapter 22 verse 28 that you shall also decide and decree a thing, and it shall be established for you, and the light of God's favor shall shine upon your ways. This means that you can speak into your situation. I don't know what you're going through. I don't know what's happening in your life that you need to see a change, but today I'm telling you that you can decree upon the situation and declare God's word upon that situation, and it will come to change. और जैसे परमेश्वर के वचन में लिखा है वैसे ही आप आज अपने जो जीवन है उसमें किसी भी चीज की आप घोषणा कर सकते हैं और परमेश्वर सच में वो करेगा क्योंकि परमेश्वर के वचन में ऐसा लिखा है. And the meaning of the word declare means to state something publicly and officially, make something known in a firm and clear way. और जो घोषणा शब्द है उसका मतलब ये है कि आप सबको ये चीज सबकी नॉलेज में आप ले आए, सबको आप बता दें, अनाउंस कर सकते हैं आप उस चीज को जो भी चीज आप करने जा रहे हैं या हो चुकी है. According to Isaiah 43 verse 26, can anyone read Isaiah 43 verse 26? और यशाया 43 उसकी 26वीं आयत कोई पढ़ सकते हैं? मुझे स्मरण करो, हम आपस में विवाद करें तो अपनी बात का वर्णन कर. तू अपनी बात का वर्णन कर जिससे तू निर्दोष ठहरे. Review the past for me. Let us argue the matter together. State the case for your innocence. Amen. The word of God says, put me in remembrance, remind me of your merits. Let us plead and argue together. Set forth your case that you may be justified. You know, when we go, when we're in our prayer time, when we're in our prayer closet, when we speak to God, we should not just speak mere words, just what we have created ourselves. But you should go back to the Bible and remind God that you said in Isaiah 43 verse 26 that I should argue with you, that I should bring my merits towards you and speak what I want and that it shall come to pass. And this is the way that we see manifestation of what you have prayed for becoming a reality. Speaking God's words into our situations, declaring and decreeing his promises and all the things that he has promised the children of God. So we should remind ourselves that when we are praying and when we are trying to change situations, we should remind God his own word, because this is what he said. And what he said, he's not a man, he will fulfill whatever he said. So we should keep doing this from time to time. All right.
तो जब हम अपनी प्रार्थना में हम जब जाते हैं तो हम याद रखें कि सिर्फ जो शब्द जो हमारे हैं सिर्फ उनको लेके नहीं जाना है हमें. हम जैसे बाइबल में लिखा है, इसमें लिखा है कि हम परमेश्वर के साथ आर्ग्यू करें. आर्ग्यू का मतलब ये नहीं कि हम कुछ उल्टा सीधा बोलें, मगर ये है कि जो भी चीज़ कई बार हमें समझ में नहीं आती है, कई बार हम दुनिया के पास चले जाते हैं, मगर हमें परमेश्वर के पास जाना है. और हमें जो भी है, अगर आपको संघर्ष करना ही है तो प्रार्थना में करें और परमेश्वर को याद दिलाएं कि परमेश्वर विषय में जैसे आपने लिखा, आपके वचन में जैसा लिखा है उसके द्वारा. और सच में परमेश्वर इंसान नहीं है कि वो सुनेगा नहीं, परमेश्वर खुदा है और सच में वो आपकी प्रार्थनाओं का उत्तर देगा. It is time us as Christians to operate in the authority that God has given us. Because people always complain, this is happening to my life, I'm going through this, but I'm praying and not seeing any changes. How are you praying? There are principles to the way of praying. There are ways that you can pray and receive God's answer. Are you using the word of God? Are you reminding Him of His word, His promises in our lives? Yeah. तो परमेश्वर के वचन में जैसा लिखा है, सिर्फ आप प्रार्थना करिए, जितना हो सके आप प्रार्थना करिए और परमेश्वर को से संघर्ष में लगे रहिए. किताब उसका जाना है, इसीलिए मैं तुझे अपने याजक रहने के अयोग्य ठहराऊंगा. इसलिए कि तूने अपने परमेश्वर की व्यवस्था को तज दिया है, मैं भी तेरे बाल बच्चों को छोड़ दूंगा. The word of God says that my people are destroyed for lack of knowledge. This means that whatever is happening, all the problems that we are facing, all the answers are in the word of God. और जो परमेश्वर के वचन में लिखा है कि जो मेरे लोग हैं वे ज्ञान की कमी से वो नाश हो रहे हैं, और इसका मतलब ये है कि जो भी हमें चाहिए, जो भी बुद्धि हमें चाहिए वो परमेश्वर के वचन में है. And we should like seek knowledge and answers from the word of God. और हमें जो ज्ञान है वो और जितने भी उत्तर है हमें परमेश्वर के वचन से लेने चाहिए. Because that's where all the solutions are. क्योंकि वहीं पे सारे हल हैं. I'm encouraging each one of us to take time and read the Bible. और मैं सबको प्रोत्साहित कर रही हूँ. Not only read the Bible, but meditate on the Word of God. सिर्फ बाइबल ही नहीं पढ़ी है, मगर परमेश्वर के वचन पे मनन कर लिया. What I mean by meditating on the Word of God? और मनन करने से मेरा मतलब क्या है? Taking a verse, for example, like the Lord is my shepherd, I shall not want. जैसे एक आप एक आयत को उठा लीजिए, जैसे कि पर Not just merely memorizing the word and just claiming the word. सिर्फ उसको याद करके बोलना नहीं है. Believing truly that the Lord, He is my shepherd, and I shall not ever want. और सच में उसको विश्वास करें कि यीशु परमेश्वर सच में हम मेरा चरवाहा है और मुझे कभी खटी नहीं होगी. Hallelujah, praise the Lord. That means that if He is the shepherd, इसका मतलब अगर वो सच में चरवाहा है, we are the sheep. तो हम भीड़े हैं. And the shepherd directs the sheep where they should go and where they should get good pasture and where there is water. और जो चरवाहा है वो अपनी जो भेड़ों को है वो चराता है और उसको पता है कि कहाँ पानी है और कहाँ अच्छी घास है. And the shepherd can never lead the sheep into bushy thorns or into a way that is not correct. और जो चरवाहा है वो कभी भी अपनी भेड़ों को ऐसी जगह पे नहीं दर्शाएगा जहाँ पर कांटे हैं या जो चीज उनके लिए अच्छी नहीं है. And most of us knows Psalms 23.
और हमें से ज्यादातर लोगों को जो वचन संहिता है उसका 23 अध्याय वो आता होगा. Because most of us, like since we are young, we are from Sunday school, like we get to memorize Psalms 23. और क्योंकि हमें से बहुत से लोग जो बचपन से जब संडे स्कूल में पढ़ते आए हैं तो हमें सबसे पहले यही सिखाया जाता है कि जो वचन संहिता 23 है. But what I'm asking today is for us to like widen our mind and sit with the word and really understand what the word "the Lord is my shepherd, I shall not want" really means. और सच में इस बात पर मनन करें और सोचें कि ये जो आयत है कि यहोवा मेरे चरवाहा है मुझे कोई छेड़ी ना होगी, उसका मतलब सच में क्या है. Yeah, every word that you read in the Bible, let's not just pass as if it's just like an assignment. I'm just reading the word, that's it. Because the word has life. और जब भी हम वचन पढ़ते हैं तो सिर्फ ये ना सोचें कि मैं वचन पढ़ रहा हूँ या पढ़ रही हूँ क्योंकि वो लिखा हुआ है, मगर सच में इस वचन में ये वचन जो है वो जीवित है. What's the meaning of not wanting? और ये जो मुझे कुछ घटी नहीं होगी का मतलब क्या है? That means everything is fully provided by God himself. इसका मतलब है जो भी चीज आपको चाहिए वो पहले से ही उपस्थित है परमेश्वर के द्वारा. May someone read Matthew chapter 6 verse 27. और मती उसका छठा अध्याय उसकी 27वीं आयत को हम पढ़ेंगे. Matthew chapter 6 from verse 26 till verse 30. It's a long passage, but someone can read just like verse 26, verse 27 and verse 30. Okay, वैसे तो ये 26 से लेकर 30 तक बहुत ही बड़ा पैसेज हो जाएगा, तो कोई 26, 27 और 30वीं आयत अगर पढ़ दें तो. आकाश के पक्षियों को देखो, वे ना बोते ना काटते हैं और ना खत्तों में बटोरते हैं, फिर भी परमेश्वर तुम्हारा स्वर्गीय पिता उनको खिलाता है. क्या तुम उनसे अधिक मूल्य नहीं रखते? तुम में कौन है जो चिंता करके अपनी आयु में एक घड़ी भी बढ़ा सकता है? इसलिए जब परमेश्वर मैदान की घास को, जो आज है और कल भाड़ में झोंक दी जाएगी, ऐसा वस्त्र पहनाता है, तो हे अल्प विश्वासियों, तुमको वह इससे बढ़कर क्यों ना पहनाएगा? Look at the birds of the air. They do not sow or reap or store away in barns, and yet your heavenly Father feeds them. Are you not much more valuable than they? Who of you by worrying can add a single hour to his life? And why do you worry about clothes? See how the lilies of the field grow. They do not labor or spin. Yet I tell you that not even Solomon in all of his splendor was dressed like one of these. If that is how God clothes the grass of the field, which is here today and tomorrow is thrown into the fire, will He not much more clothe you, or you of little faith? Amen. This verse from 26 to verse 30 speaks about how God clothed the birds of the air and feeds the birds of the air, the lilies. How much more us? How much more His children, who He sent His only Son, Jesus Christ, for us? We should not worry about these things, because all we need is faith. And तो जैसे कि हमने नायतों में पढ़ा कि कैसे चिड़ियों को और कैसे उन फूलों को जो होते हैं परमेश्वर सच में कपड़े पहनाता है, और जो भी चीजें हैं जो उनको चाहिए होती हैं, खाना है जो भी है उनको परमेश्वर देता है, तो हम उससे कितना बढ़कर हैं जिसके लिए परमेश्वर ने अपने ही बेटे का बलिदान कर दिया. And who of you by worrying and being anxious can add one unit measure of his stature or the span of his life? और कौन ऐसा है जो चिंता करके अपने कद को एक इंच भी बढ़ा सकता है और या अपने जो जिंदगी है उसका क्षण बढ़ा सकता है? And today while the worship team was worshiping, we sang a song that says I surrender all. और जैसे कि आज जो आराधना की टीम थी जो आज गा रही थी, हमने गाना गाया कि मैं सब देता हूँ. Do you really understand the meaning of I surrender all? क्या हम सब देने का मतलब समझते हैं क्या? Because most of the times we sing, but when you get deep and just understand what it really means, are we really surrendering everything to God? मगर हम जब इसको गाते हैं तो क्या हम मतलब समझ के उसको सच में गाते हैं और क्या सच में हम परमेश्वर को सब कुछ दे रहे हैं? God is calling us today to surrender everything to Him.
परमेश्वर आज हमें बुला रहा है हर एक चीज को उसको देने के लिए the burdens, the worries, जितनी भी चिंताएं हमारे पास है जितने भी हमारे पास प्रॉब्लम्स हैं सब चीजों को addictions, जितने भी नशे के बंधन हैं उनको financial problems, health problems, जितने भी आर्थिक और जितने भी स्वास्थ्य की समस्याएं हैं because no one by worrying and being anxious can change anything on their own क्योंकि कोई भी अगर चिंता करे तो उससे कुछ भी लाभ नहीं हो सकता और कुछ भी चीज बदल नहीं सकती है God is requiring us to have faith because you can never surrender if you're not having faith और परमेश्वर आपको विश्वास के लिए बुला रहा है क्योंकि आप तब तक सब कुछ नहीं दे सकते जब तक आपके पास विश्वास ना हो All these things requires faith हर एक ऐसी चीज के लिए विश्वास चाहिए Can someone read Luke 17 verse 6 क्या कोई लुका उसका 17 का 16 वर्स पढ़ सकते हैं प्लीज सत्रह की सोलह एंड द लॉर्ड सेड इफ यू हैड फेथ एज अ ग्रेन ऑफ मस्टर्ड सीड यू माइट से अनटू दिस सिकामोर सिकामाइन ट्री Be thou plucked up by the root, and be thou planted in the sea, and it should obey. प्रभु ने कहा यदि तुमने को राय के दाने के बराबर भी विश्वास होता तो तुम इस शहतूत के पेड़ से कहते कि जड़ से उखड़ कर समुद्र में जा लग जा तो वह तुम्हारी मान लेता So the Lord of God says that if we could have faith, we could tell the sycamore tree. Approach and go to the sea, but it requires faith. And God says, faith as little as a mustard seed is enough. How much faith do we really have in God? Are we believing God completely, fully, with all our being? तो जैसे बाइबल में लिखा है कि जो अगर थोड़ा सा भी तुम्हारे पास विश्वास होगा तो वो इस पेड़ से बोलोगे कि हट जाओ तो वो अपनी जड़ों से उखड़ के हट जाएगा उसके लिए सच में विश्वास चाहिए और बाइबल में ये भी लिखा है कि एक राई के दाने के बराबर तुम्हारे पास जो फेथ है उतना वो बहुत है एक पहाड़ को हटाने के लिए तो आपके पास कितना फेथ है आज परमेश्वर में विश्वास करने के लिए और मैं अपने लिए बोलूंगी कि मुझे लगता था कि मेरे पास बहुत विश्वास था और सच में पता नहीं चलता कि अगर आपके पास विश्वास है तब तक आप तो आपका टेस्ट नहीं लिया जाता है And this year God was testing my faith. और इस साल परमेश्वर ने मेरे विश्वास को परखा है Like how much do you really trust me? कि परमेश्वर ने बोला देखो कितना मुझे तुम विश्वास करती हो Do you trust me with everything you have? क्या तुम हर एक चीज के साथ मेरे को विश्वास करती हो What if I took away everything I gave you? Would you still trust me? क्या अगर मैंने सब कुछ ले लिया जो तुम्हारे पास मैंने दिया था क्या तुम मुझ पर फिर भी विश्वास करोगे Do you have faith in me completely and fully? क्या तुम्हारे वो मेरे ऊपर विश्वास है पूरी तौर से These are the questions that we should ask ourselves this morning. ये सवाल कुछ ऐसे हैं जो हमें आज सुबह अपने आप से पूछने चाहिए What if you took the financial security that you have? Do you still trust him? अगर परमेश्वर ने आपकी जितनी आर्थिक चीजों को आप ले लिया उखाड़ लिया तो क्या फिर भी आप उस पर विश्वास करेंगे क्या अगर आपके आज स्वास्थ्य बिगड़ गया तो क्या फिर भी आप विश्वास करेंगे उस परमेश्वर पे और क्या अगर आपके कुछ चाहने वालों पर कुछ हो गया तो क्या आप फिर भी विश्वास करेंगे और ये जानेंगे कि परमेश्वर सच में इस समय में भी भला है And I realize that you never arrive. You just keep on learning every single day, and you keep on growing in faith. और मैंने ये सीखा है कि आप कभी कभी भी अपने जो आप पहुंचते नहीं हैं उस जगह पे, मगर आप रोज दौड़ रहे हैं उस अपने विश्वास के अनुसार. And someone read Hebrews chapter 11 verse 6. हिब्रानियों की 11 और 6. और विश्वास बिना
उसे प्रसन्न करना अनहोना है, क्योंकि परमेश्वर के पास आने वाले को विश्वास करना चाहिए कि वे हैं और अपने खोजने वाले को प्रतिफल देता है। But without faith it is impossible to please him. For he that comes to God must believe that he is and that he is a rewarder of them that diligently seek him. The word of God is very plain about this, that without faith it is impossible to please God. और जो परमेश्वर का वचन है बहुत सीधी तरह से कह देता है कि विश्वास के बिना परमेश्वर को खुश करना नामुमकिन है। How much are we willing to surrender to God? कितना हम परमेश्वर को देने के लिए राजी हैं? I would like to speak about last year there was something I was believing and really wanting and I was praying about it, fasted about it and I wanted God to do that thing. और पिछले महीने बहुत सी एक कोई ऐसी चीज थी जिसके बारे में बहुत प्रार्थना कर रही थी, बहुत उपवास भी रखा और मैं सच में संघर्ष कर रही थी प्रार्थना में परमेश्वर के साथ। But at the end of every prayer I would say, God, but your will may it be done. और मगर हर एक प्रार्थना के बाद मैं ये जरूर कहती थी परमेश्वर लेकिन आपकी मर्जी जरूर पूरी हो। और कई बार हम वो नहीं चाहते हैं जो परमेश्वर हमारे लिए चाहता है। Because sometimes you think we may desire some things, but now that's not what you really deserve. मगर कितनी बार ऐसी चीजें हैं जिसके लिए हम आशा तो रखते हैं मगर वो चीजें ऐसी नहीं है जिसको हम डिजर्व करते हैं। मगर ऐसा हो सकता है कि हम बहुत ही कम डिजर्व करते हो मगर परमेश्वर हमारे लिए उससे भी ज्यादा चाहता है। So God was telling me that this time this won't happen, no. और परमेश्वर ने मेरे को बोला कि इस बार ये नहीं होगा, नहीं। But I was like, God, I really need this. मगर मैंने कहा परमेश्वर मुझे सच में वो चाहिए। And God was like, no. परमेश्वर ने कहा नहीं। He was trying to say that how much will I be able to still keep believing in him, that he is good even in bad times, he is good even when things are challenging. और परमेश्वर बस ये देखना चाहता था कि मैं कितना उस पर विश्वास करूंगी उन चुनौतियों के समय भी और जब समय बहुत खराब चल रहा है तो भी। And I was like, God, why not? I was God, why not? और मैंने परमेश्वर से बोला, परमेश्वर क्यों नहीं? And he said, because you are desperate right now. और परमेश्वर ने कहा क्योंकि अभी तुम desperate हो चुके हो। And you know when you are desperate, you can do anything, right? और जब आप desperate होते हैं तो आप कुछ भी कर सकते हैं, है ना? And God was like, I don't want that. परमेश्वर ने कहा कि नहीं, मैं ये नहीं चाहता। I want you to believe that I am Jireh. मैं चाहता हूँ कि तुम विश्वास करो कि मैं परमेश्वर हूँ। I want you to have fully faith and trust in me. मैं चाहता हूँ कि तुम पूरा विश्वास और अपना पूरा भरोसा मेरे ऊपर लाओ। Because when you are in an atmosphere where you are desperate. क्योंकि जब आप ऐसे वातावरण में होते हैं जहां आप एकदम डेस्परेट हो जाते हैं, that means the devil also gets a way to do his thing. तो तब ऐसा होता है कि शैतान को भी एक मौका मिल जाता है अपने काम करने का। So no matter what's happening, तो जो भी आपके जीवन में चल रहा है, let's trust in the power of the word of God. परमेश्वर की सामर्थ्य के परमेश्वर के शब्द के सामर्थ्य में आप विश्वास रखें। To change every situation we are going through. हर एक उस परिस्थिति है जो है उसको बदलने के लिए। Because in every situation you are going through, there is an answer and solution from your Creator. क्योंकि हर एक परिस्थिति जो जिससे आप गुजर रहे हैं उसका उत्तर और उसका एक हल परमेश्वर के द्वारा है। The one who created you knows you. जो जिसने आपको बनाया है वो आपको जानता है। And he knows what you really want. और वो जानता है कि आपको सच में क्या चाहिए। And if what you want is what you're supposed to get at the moment. और जो आपको चाहिए वो क्या सच में इस समय आपको चाहिए? Because when we pray, sometimes God says no. क्योंकि कई बार जब हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर कहता है नहीं। Sometimes God says wait. परमेश्वर कई बार कहता है रुको। And in all these things, He is working for our good. और इन हर एक चीजों में परमेश्वर हमारे लिए अच्छे के लिए ही काम कर रहा है। Also to speak, I'd like to speak about meditating the word of God. और मैं परमेश्वर के वचन पे मनन के बारे में भी बात करना चाहूंगी। Let it be part of our lives. सच में इसको अपने जीवन का हिस्सा बना लीजिए। Let it become part of who we are. इसको जो हम हैं उसका एक हिस्सा बना लीजिए। Let it transform us from within. क्यों ना परमेश्वर का जो वचन है हमें अंदर से बदल दे। I'm encouraging every one of us today, when they go home, take the word and meditate on the word of God today, even for the whole week.
और मैं आप सबको प्रोत्साहित करना चाहूंगी कि आप जब घर जाते हैं तो परमेश्वर को एक वचन लीजिए और उस पर मनन करिए, शायद पूरे एक हफ्ते उस पर आप मनन कर लीजिए. Don't just read the words. Ask the Holy Spirit to help you understand the word. सिर्फ आप वचन को पढ़िए नहीं, मगर सच में पवित्र आत्मा से बोलिए कि आप आपकी सहायता करें इसको समझने में. We cannot understand it with our own understanding. क्योंकि हम अपनी ही जो समझ है उससे हम उसको नहीं समझ सकते. We need the Holy Spirit to help us understand the word of God. हमें पवित्र आत्मा की जरूरत है उस वचन को समझने के लिए. Can someone read Philippians 4:19? फिलिपियों की 4:19 आयत को पढ़ दें प्लीज. मेरा परमेश्वर भी अपने उस धन के अनुसार जो महिमा सहित मसीह यीशु में है तुम्हारी हर एक घटी को पूरी करेगा. परमेश्वर का वचन ये कहता है कि परमेश्वर सच में आपकी सारी चीजों को जो आपको चाहिए वो देगा अपने धन के अनुसार. That means that he is able to give you everything that you require and you desire. और इसका मतलब ये है कि परमेश्वर सच में जो भी आपको आपकी जरूरत है और जो भी आपकी चाह है उसको परमेश्वर देने में सक्षम है. But sometimes it's just in our patience. मगर कई बार परमेश्वर हमारे जो धीरज है उसको परख रहा है, हमारे विश्वास को परख रहा है, हमारे भरोसे को परख रहा है. How much do you really fully trust in him? कितना आप सच में परमेश्वर पर विश्वास करते हैं? And what has really helped me in this season? Because today I was asking myself, God, what am I going to preach? सच में इसने मेरी बहुत मदद करी है क्योंकि आज मैं सोच रही थी कुछ दिनों पहले कि परमेश्वर मैं क्या किस चीज पे प्रचार करूंगी. And I really wanted to preach something that I have done and I have seen God working through me and I have seen the results. और मैं सच में इस बात का प्रचार करना चाहती थी जो मैंने खुद अपने जीवन में अनुभव किया और सच में जो परमेश्वर ने मेरे जीवन में किया. In August, it was my month of decreeing and declaring. और जो अगस्त था उसमें जो अगस्त का महीना था उसमें मेरा घोषणा करने का समय था. So I know that I was supposed to like write the word of God, Bible verses and declare certain things in my life. और बहुत ही मैंने जो परमेश्वर के वचन में से आयतें मैंने लिखी और उस पे मैंने उसके अनुसार मैंने घोषणा करी अपने जीवन के ऊपर. But I was lazy and I did not do it. ये करना तो चाहती थी मगर मैंने किया नहीं. And I was occupied with other things. और मैं बहुत सी अलग अलग चीजों में व्यस्त हो गई थी. Sometimes you think we are busy but we are not. कई बार हमें लगता है हम व्यस्त हैं मगर हम नहीं हैं. Are you really busy to spare almost 5-10 minutes and read the word of God? क्या आप सिर्फ 5-10 मिनट के लिए फ्री हैं क्या कि परमेश्वर का वचन आप पढ़ सके? Sometimes we are just scrolling through social media and just watching movies or like doing anything and we know we can make time for God. कितनी बार ऐसा है कि हम सोशल मीडिया को देख रहे होते हैं और कई बार कोई मूवी देख रहे होते हैं मगर परमेश्वर के लिए समय नहीं निकाल पाते. And it was almost 23rd of August. और शायद लगभग ये 23 अगस्त का समय था. And I remember that God, the Holy Spirit made a way for me to remember that I was supposed to write this and declare certain things over my life. और मुझे परमेश्वर आत्मा ने याद दिलाया कि बहुत सी ऐसी चीजें थी जो मुझे लिखनी थी और उसकी घोषणा मुझे करनी थी अपनी जिंदगी के ऊपर. And the Holy Spirit checked me. और जो परमेश्वर आत्मा है उसने मुझे चेक किया. Because that is being disobedient. क्योंकि सच में ये अनागिकारता है. And disobedience has consequences. और जो अनागिकारता है उसकी परिणाम भी होते हैं. So I had to ask for God's mercy and forgiveness. तो मुझे परमेश्वर की अनुग्रह दया और उसकी माफी की जरूरत थी. That even though I'm late to do this as I was supposed to do it since 1st of August. क्योंकि इसके बावजूद भी मैं लेट हो चुकी हूँ मगर क्योंकि मुझे पहले अगस्त से ये चीज करनी थी. May his grace and mercy speak for me.
उसका अनुग्रह और उसकी दया जो है वो मेरे बिहाव पे बोले और आज मैं यहाँ खड़ी होकर ये गवाही दे सकती हूँ कि परमेश्वर सच में बढ़ा रहा है। Amen. Praise the Lord. By using the power of God's word in declaring and declaring the word of God over my circumstances and my challenges, surely God has been faithful to answer me. और जब जब मैंने घोषणा शुरू करी अपनी जो हर एक परिस्थिति के ऊपर हर एक जो मेरी प्रॉब्लम्स थी उनके ऊपर सच में परमेश्वर ने भला है और भला रहा है। Also, the power of the word of God comes through healing. और सच में जो the power of word of God's word comes through healing. परमेश्वर के वचन की जो सामर्थ्य है वो चंगाई के द्वारा भी आती है। God's word heals. परमेश्वर का वचन है जो वो चंगा भी करता है। Speak over your area where you feel pain, areas where you feel like you don't feel comfort, you feel discomfort, and ask God to give you health, to give you good mind. You can also speak because most of people are going through like mental health issues, depression, anxiety, suicidal thoughts. You can speak over those situations that I was. For example, yourselves, not even the spirit of fear, but the power, love, and the sound mind. और हम अपनी जैसे कई बार हम ऐसी परिस्थितियों में हैं जैसे कि किसी को कोई बीमारी है या कोई सच में कोई बंधन है अलग अलग प्रकार के जो बंधन है कई लोगों को ऐसा लगता है जो आत्महत्या के ख्याल आते हैं हर एक चीज के ऊपर हम घोषणा कर सकते हैं हम हर एक चीज के उसमें बोल सकते हैं क्योंकि बाइबल में ये लिखा है कि परमेश्वर का जो सामर्थ्य है वो एक साउंड माइंड का है और एक जो शांति है उसका है रोमियो उसकी 10 की नवी आयत को पढ़ सकते हैं प्लीज कि यदि तू अपने मुंह से यीशु को प्रभु जानकर अंगीकार करे और अपने मन में से विश्वास करे कि परमेश्वर ने उसे मरे हुओं में से जिलाया तो तू निश्चय उद्धार पाएगा। That if you shall confess with your mouth the Lord Jesus and shall believe in your heart that God has raised him from the dead, you shall be saved. That means that we can declare with the words of our mouth and see healing and for us to be saved. और इसका मतलब ये है कि सच में हम अपने मुंह से घोषणा करेंगे और जो चंगाई है वो हमें मिल जाएगी परमेश्वर के वचन के अनुसार यर्मिया उसकी 17 की 14 आयत को प्लीज पढ़िए हे यहोवा मुझे चंगा कर तब मैं चंगा हो जाऊंगा मुझे बचा तब मैं बच जाऊंगा क्योंकि मैं तेरी ही स्तुति करता हूं Heal me, O Lord, and I shall be healed. Save me, and I shall be saved, for you are my praise. Joel says that, Heal me, O Lord, and I shall be healed. Save me, and I shall be saved, for you are my praise. That means that we can speak the word of God according to what He said in His own word and remind Him that God, you say that, Heal me, O Lord. I speak healing in whatever area of my body that is painful, whatever thing I'm going through, I'm speaking healing in that area. और इससे हम सच में इस वचन के द्वारा परमेश्वर को याद दिला सकते हैं जैसा परमेश्वर के वचन में लिखा है कि परमेश्वर जैसा जैसे आपके वचन में लिखा है कि मुझे चंगा करो जैसे आपका दास जो कहता है मुझे चंगा करो और मैं सच में चंगा हो जाऊंगा वैसे ही अपनी इस परिस्थिति के ऊपर भी आप बोल सकते हैं और अपनी चंगाई को हासिल कर सकते हैं और जब आप परमेश्वर के वचन को बोलते हैं और आप सच में विश्वास रखते हैं उसका जो चीज निकल के आती है वो है आपके जो रिजल्ट है जो योएल की किताब उसकी 3:10 आयत प्लीज पढ़ लीजिए योएल उसकी 3:10 अपने अपने हल की फाल को पीट कर तलवार और अपनी अपनी हंसियों को पीट कर बर्छी बनाओ जो
बलहीन हो वे भी कहे मैं वीर हूँ. Beat your plowshares into swords and your pruning hooks into spears. Let the weak say, I am strong. The word of God says that let the weak say, I am strong. So whenever you feel discomfort, whenever you feel sick, because that's not what God has planned for His children, let's speak the word of God into our situations for us to see changes. और परमेश्वर का वचन ये कहता है कि जो बलहीन है वो बोलेगा बलवान हूँ. Let's speak the word of God into our situation, sickness, for us to see changes. तो क्यों ना हम परमेश्वर का वचन अपनी परिस्थितियों पे बोले ताकि हम जो बदलाव है उसको देख सकें. And I would like to give everyone an assignment. और मैं सबको एक छोटा सा एक असाइनमेंट देना चाहूँगी. Today when you go home. आज आप जब घर वापस जाते हैं. I challenge everyone of you. मैं आपको चुनौती देती हूँ. Take 5 words. पांच वचनों को लीजिए. 5 different verses. पांच अलग अलग आयतों को लीजिए. That you want to see God doing changes in those areas of your life. जिस चीज में आप परमेश्वर को चाहते हैं कि उन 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 एरियाज में परमेश्वर आपकी जीवन में बदलाव को लाए. And affirm. और उस पर घोषणा करिए. The word of God daily. उस चीज पे हर रोज घोषणा करिए. Let it be like your lunch, dinner and breakfast. उसको अपने लंच और डिनर और ब्रेकफास्ट की तरह लीजिए. Or maybe only breakfast or dinner. और या फिर सिर्फ ब्रेकफास्ट और डिनर के रूप में लीजिए. Let's not speak the word of God into our souls. मगर परमेश्वर के वचन को अपनी जो आत्मा है उसमें बसा लीजिए. If it is breakthrough you want. अगर आपको किसी चीज से छुटकारा चाहिए. Or healing. या चंगाई चाहिए. Or redemption. या फिर बचाव चाहिए. God's favor. परमेश्वर का फेवर चाहिए. Whatever it is. जो भी है. Let's speak God's words into our lives. उन शब्दों को अपने जीवन में बोलिए. Not only into our lives. सिर्फ अपने जीवन में ही नहीं. Our parents' lives. अपने माता पिता के जीवन. Our brothers' lives. अपने भाइयों के जीवन. Our sisters' lives. अपने बहनों के जीवन. Our young siblings' lives. हमारे छोटे भाई बहनों के लिए. Into our education. हमारी पढ़ाई में. Careers. अपने करियर में. Future marriages. आगे की शादियों में. And even our future spouse. हमारे होने वाले हस्बैंड या वाइफ के बारे में. Because we have the power of speaking it today. क्योंकि हमारे पास वो सामर्थ्य है वो बोलने की आज. And for the future. और भविष्य के लिए. So that we can bank our prayers for the future. ताकि हम अपनी जो प्रार्थना है वो फ्यूचर के लिए बैंक कर सके, मतलब एक बैंक इकट्ठा कर सके. और सिस्टर दरख्वास्त कर रहे हैं कि हम गाना गाएं और सब मैं देता हूँ और उसके बाद सिस्टर सलोमी हमें प्रार्थना में बताइए. I surrender. Can we stand up? I surrender. Jesus, I surrender.
अपना सब कुछ दे दें। थैंक यू एंजेलिका फॉर शेयरिंग गॉड्स वर्ड। परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं एंजेलिका के लिए, परमेश्वर का वचन बांटने के लिए। प्रभु आपको आशीष दे। हालेलुया। एस एंजेलिका हैड गिवन एन असाइनमेंट टू पुट आउट पुट राइट डाउन सम वर्सेस, और जैसे एंजेलिका ने काम दिया कि हम अपने लिए कुछ वचनों को लिख सकते हैं। You can recall the promise of the year and proclaim it also upon your life this year. और जब आप ये आयतों को इकट्ठा करते हैं, आप अपने साल जो परमेश्वर ने वायदा दिया है उसको भी इकट्ठा कर सकते हैं। This collectively as a church, God has given us as the year of rebuilding. और एक कलीसिया तौर से परमेश्वर ने वायदा दिया है, ये जो पुनर्निर्माण का वर्ष है। Ask the Lord to rebuild you in whatsoever area you have been missing. परमेश्वर से दावा करिए और बोलिए कि परमेश्वर जिस क्षेत्र में मैं कमजोर हूँ मेरे जीवन का निर्माण करिए। योर पर्सनल प्रॉमिसेस दैट गॉड गिव यू, जो व्यक्तिगत परमेश्वर ने वायदे आपको दिए। द वर्ड दैट वाज गिवन टू मी एज अ प्रॉमिस वाज फ्रॉम डेटरोनोमी 31:6, और जो परमेश्वर ने व्यक्तिगत तौर से मुझे वायदा दिया वो था व्यवस्था विवरण 33:6 में से, बी स्ट्रॉन्ग कोरेजियस, डू नॉट बी अफ्रेड, फॉर द लॉर्ड योर गॉड गोस विद यू, ही विल नेवर लीव यू नॉट फॉरसेक यू। परमेश्वर ने मुझे वचन दिया था वो ये था व्यक्तिगत तौर से कि यहां बांध और दृढ़ हो जा, मत डर, क्योंकि मैं तेरे आगे आगे मैं तेरा परमेश्वर यहोवा तेरे आगे आगे जाता हूँ और तुझे कभी नहीं छोड़ूंगा, कभी नहीं त्यागूंगा। योर पर्सन प्रॉमिसेस यू कैन प्रोक्लेम, कलेक्टिव प्रॉमिसेस एज अ चर्च यू कैन प्रोक्लेम, एंड व्हाटएवर गॉड हैज पुट्स ऑन योर हार्ट और ही पुट्स द होली स्पिरिट विल रिमाइंड यू, जस्ट मेक एज अ पार्ट ऑफ योर लाइफ। और जो व्यक्तिगत परमेश्वर ने वायदा इस साल के लिए आपको दिया, कलीसियाई तौर से जो कलेक्टिव वायदा दिया, और ये जो पवित्र आत्मा आपको स्मरण दिलाता है, आप उन वायदों को अपने जीवन के अंदर रख सकते हैं। हालेलुया। थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू फादर, जस्ट थैंक यू लॉर्ड। ओह वी वर्शिप यू गॉड, thank you lord that your word has the power of god, dhanyawad karte hain aapke vachan mein samarth hai, and I pray that each one of us will realize that power of god's word and will start pronouncing that word upon our lives, upon our families, upon our church. God, hallelujah. Main prarthna karta hu prabhu hame har ek jan aapke vachan ki samarth ko ehsaas karne paaye aur apne vyaktigat jeevan ke upar, parivarik jeevan ke upar aur kalisiya jeevan ke upar uski ghoshna karna shuru karne paaye, and we know that we are going to see and witness the power of god's word bringing results of god. Aur hum jante hain prabhu aapke bhavishya कि प्रभु हम उन बातों को उसके रिजल्ट्स को अपने जीवन में देखने पाएंगे। धन्यवाद प्रभु। सेफली यू ब्रॉट ब्रिंग अस बैक होम सेफली योर गॉड, दैट योर प्रेजेंस कैन बी वाइव विद अस। ओ प्रभु हम धन्यवाद करते सुरक्षित लेकर के सुरक्षित हमारे स्थानों तक पहुंचाइए प्रभु, और आपकी उपस्थिति निरंतर हमारे साथ बनी रहे। वी गिव यू ऑल ग्लोरी एंड ऑनर, सारा आदर महिमा आपको देते हैं, धन्यवाद करते हैं प्रभु। वी गिव यू थैंक यू लॉर्ड, वी थैंक यू जीसस, यीशु आपका धन्यवाद है, पवित्र आत्मा आपका धन्यवाद है, पिता आपका धन्यवाद है। थैंक यू फादर गॉड, थैंक यू जीसस, थैंक यू होली स्पिरिट, थैंक यू लॉर्ड। और हमारे पिता परमेश्वर का प्रेम, प्रभु यीशु मसीह का अनुग्रह और पवित्र आत्मा की मधुर सहभागिता अब से लेकर हमेशा तक प्रभु यीशु मसीह की दूसरे आगमन ये हमारे दोबारा भिन्नता करती रहे। नाउ द लव ऑफ फादर गॉड, द ग्रेस ऑफ आवर लॉर्ड एंड सेवियर जीसस क्राइस्ट एंड द स्वीटेस्ट कम्युनियन ऑफ द होली स्पिरिट मे अबाइड विद ईच वन ऑफ अस टिल क्राइस्ट रिटर्न्स एंड वी मीट अगेन एंड लेट द चर्च सिट टुगेदर। Amen, amen, amen. God bless you. Have a happy and healthy week. Parmeshwar aapko aashish de, swasth se bhara hua ye saptah aapka humne paaya. Hallelujah.